हेलो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू होने से पहले हमारा चैनल डेजी घरेलू नुस्खे जरूर सब्सक्राइब करें। काली खांसी एक अत्यधिक संक्रामक बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है। यह बोर्डेटेला पर्टुसिस बोर्डेटेला पेटोसिस नामक बैक्टीरिया के द्वारा होता है, जो सांस की नालियों में संक्रमण फैलाता है। काली खांसी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में काफी तेजी से फैलती है। यह मुख्य रूप से बच्चों में होती है, लेकिन जवान और बुजुर्ग भी इससे प्रभावित हो सकते हैं। बैक्टीरिया से संक्रमित होने के लगभग 7 से 10 दिन बाद काली खांसी के शुरुआती लक्षण और संकेत दिखाई देना शुरू हो जाते हैं। शुरुआत में सामान्य जुकाम कॉमन कोल्ड की तरह ही लक्षण होते हैं, जैसे हल्की खांसी, छींक आना, नाक बंद होना, नाक बहना और हल्का बुखार होना। यदि इन्फेक्शन का समयानुसार उपचार न किया जाए तो खांसी की आवृत्ति और तीव्रता बढ़ने लगती है और सांस लेते समय गले से तेज घरघराहट की आवाज आने लगती है। इसके साथ ही आपको उल्टियां भी हो सकती हैं। 6 महीने से कम उम्र के बच्चों में काली खांसी होने की संभावना काफी ज्यादा होती है। साथ ही, जिन वयस्कों की रोग प्रतिरोधक क्षमता इम्यूनिटी पावर काफी कम होती है, उनको भी काली खांसी काफी आसानी से हो सकती है। 6 महीने से कम उम्र के बच्चों में यह इन्फेक्शन काफी खतरनाक होता है, इसलिए तुरंत उन्हें डॉक्टर के पास ले जाएं। काली खांसी को रोकने का सबसे अच्छा तरीका होता है पेटोसिस वैक्सीन काली खांसी टीकाकरण करवाना। टीकाकरण की प्रक्रिया बचपन में ही शुरू हो जाती है, लेकिन वयस्क भी इसे करवा सकते हैं। यदि आपको काली खांसी है तो डॉक्टर से उचित उपचार लेने के साथ साथ आप कुछ घरेलू उपचारों को अपनाकर भी इसके लक्षणों को कम कर सकते हैं और खांसी की आवृत्ति घटा सकते हैं। नोट: यदि आपके बच्चे को सांस लेने में परेशानी हो रही है और अत्यधिक उल्टी हो रही है तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। काली खांसी होने पर डॉक्टर से उचित उपचार लेना ही सर्वप्रथम विकल्प होता है। यहाँ पर दिए गए उपचारों को आप सहायक विकल्प की तरह लें जो काली खांसी को जल्दी ठीक करने में मदद करेंगे। 1. अदरक जिंजर। अदरक काफी प्रभावशाली कफ निस्सारक होता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं जो काली खांसी के बैक्टीरिया को खत्म करने में मदद करती हैं। साथ ही, यह रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में भी मदद करता है, जिससे इन्फेक्शन से लड़ने में और जल्दी स्वस्थ होने में मदद मिलती है। 2 चम्मच ताज़ा अदरक का जूस और कच्चा शहद मिलाकर सेवन करें। कुछ दिनों के लिए इसका सेवन रोज दिन में 2 बार करें। या फिर अदरक का जूस, नींबू का जूस और प्याज का जूस को बराबर मात्रा में मिलाएं। रोज दिन में 2-3 बार 1-1 चम्मच मात्रा में इसका सेवन करें। या फिर 2 चम्मच मेथी के बीजों को 2 कप पानी में तब तक उबालें जब तक कि यह आधा न हो जाए। अब इसमें 1 चम्मच ताज़ा अदरक का जूस और थोड़ा सा शहद मिलाकर सेवन करें। इसका सेवन रोज दिन में 1 बार करें। 2. हल्दी टर्मरिक। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज होती हैं जो काली खांसी को ठीक करने में मदद करती हैं। खांसी के लक्षणों पर इसका चिकित्सकीय प्रभाव होता है, खासतौर पर शुष्क खांसी पर। साथ ही, इसकी इम्यूनिटी बूस्टिंग प्रॉपर्टीज इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करती हैं। 1 चम्मच कच्चे शहद में आधा चम्मच हल्दी मिलाएं। इसका सेवन रोज दिन में 2 बार करें जब तक कि काली खांसी पूरी तरह से ठीक न हो जाए। या फिर 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर सेवन करें। इसका सेवन रोज 2 बार करें। या फिर आप हल्दी के सप्लीमेंट्स भी ले सकते हैं। किसी भी मेडिकल स्टोर पर हल्दी के कैप्सूल आसानी से उपलब्ध होते हैं। इसके उचित डोज जानने के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। 3. लहसुन गार्लिक। काली खांसी में लहसुन नेचुरल एंटीबायोटिक की तरह काम करता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज होती हैं जो पर्टुसिस इन्फेक्शन को साफ करने में काफी मदद करती हैं। रोज दिन में 2 या 3 बार 1 चम्मच ताज़ा लहसुन के जूस का सेवन करें। साथ ही, एक पानी के बर्तन में 1 चम्मच कटी हुई लहसुन की कलियों को डालकर उबालें। अब अपने सिर को टॉवल से ढक लें और इसकी वाष्प को लंबी लंबी सांसों से अंदर लें। इस उपचार को छोटे बच्चे न करें। या फिर आप रोज 2 चम्मच लहसुन के सिरप का भी सेवन कर सकते हैं। यदि मरीज छोटा बच्चा है तो उसको 1 चम्मच लहसुन के सिरप का सेवन कराएं। सिरप बनाने के लिए 2 कप पानी और सेब का सिरका और 500 ग्राम पिसे हुए लहसुन को आपस में मिलाएं। अब इसे कांच के गिलास में भरकर 4-5 घंटे के लिए रख दें। अब इस मिश्रण को छलनी से छान लें और आधा कप कच्चा शहद मिलाकर सेवन करें। 4. शहद हनी।
शहद में शक्तिशाली एंटीसेप्टिक, एंटीबैक्टीरियल और हीलिंग प्रॉपर्टीज होती हैं, जो काली खांसी के बैक्टीरिया को मारने में मदद करती हैं और लक्षणों को ठीक करती हैं। एक गिलास गर्म पानी में 2 चम्मच कच्चा शहद मिलाकर धीरे धीरे सेवन करें। इसका सेवन दिन में 2-3 बार करें। गले पर इसका पीड़ानाशक प्रभाव होता है। रात को सोने से पहले 1 चम्मच कच्चे शहद में आधा चम्मच दालचीनी पाउडर मिलाकर सेवन करें। इससे आपको अच्छी नींद आएगी। या फिर 1-1 चम्मच कच्चे शहद और मूली के रस को मिलाएं। अब इसमें 1 चुटकी सेंधा नमक मिलाकर सेवन करें। इसका सेवन रोज 3 बार करें। 5. अजवाइन की पत्ती ओरिगैनो। श्वास प्रणाली में संक्रमण, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन जैसे काली खांसी की समस्याओं में अजवाइन की पत्तियां काफी लाभकारी होती हैं। इसमें एंटीस्पैस्मोडिक, एंटीबैक्टीरियल और एक्सपेक्टोरेंट गुण होते हैं जो फेफड़ों से बलगम साफ करने में मदद करते हैं और काली खांसी को ठीक करते हैं। एक पानी के बर्तन में 5-6 बूंदे अजवाइन की पत्तियों के तेल की डालकर उबालें। अब अपने सिर पर टॉवल ढककर इस बर्तन के ऊपर रखें और वाष्प को लंबी लंबी सांसों से अंदर लें। या फिर 4 चम्मच जैतून के तेल में 10 सेकंड 15 बूंदे अजवाइन की पत्तियों के तेल की डालें। अब रोज रात को सोने से पहले इस मिश्रण से अपनी छाती की मालिश करें। इससे खांसी को कम करने में मदद मिलेगी। आप रोज दिन में 2-3 बार अजवाइन की पत्तियों से बनी चाय का भी सेवन कर सकते हैं। 6. नींबू, लेमन। काली खांसी को प्राकृतिक रूप से ठीक करने के लिए नींबू भी काफी फायदेमंद होता है। नींबू में साइट्रिक एसिड होती है जो बलगम को पतला करती है। साथ ही इसमें शक्तिशाली एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज होती हैं जो इन्फेक्शन से लड़ती हैं। इसमें विटामिन सी भी पाया जाता है जो शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद करता है। 1 गिलास गर्म पानी में 2 चम्मच ताज़ा नींबू का रस और थोड़ा सा कच्चा शहद मिलाएं। रोज इसको 3-4 बार सेवन करें। या फिर 1 आधे कटे नींबू में थोड़ा सा नमक और काली मिर्च छिड़कें। अब इसे धीरे धीरे चूसें। इससे आपके इन्फेक्टेड गले में काफी राहत मिलेगी। 7. मुलेठी, लिकोरस। मुलेठी एक डिमल्सेंट, शांतिदायक की तरह काम करती है, मतलब यह गले में म्यूसिलेज की पतली परत बना देती है, जिससे लगातार हो रही खांसी में राहत मिलती है। साथ ही यह फेफड़ों और ब्रोंकियल ट्यूब से कंजेस्शन, जमाव साफ करने में मदद करती है। 2 कप पानी में 1 चम्मच मुलेठी की जड़ के पाउडर को डालकर 5 मिनट के लिए उबालें। अब 10 मिनट के लिए इसे ठंडा होने दें और फिर छानकर सेवन करें। इसका सेवन रोज 1 बार करें। या फिर रोज दिन में 3 बार आधा चम्मच मुलेठी के पाउडर में थोड़ा सा शहद मिलाकर सेवन करें। 8. बादाम, आमंड्स। बादाम और बादाम का तेल दोनों ही काली खांसी के उपचार में फायदेमंद होता है। बादाम में अत्यधिक मात्रा में फाइटोकेमिकल्स और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो काली खांसी के लक्षणों को कम करने में मदद करते हैं। इसमें इम्यूनिटी बूस्टिंग प्रॉपर्टीज भी होती हैं। 10 बूंदे प्याज के रस और अदरक के रस में 5 बूंदे बादाम के तेल की मिलाकर सेवन करें। इसका सेवन रोज दिन में 3 बार करें। या फिर 5-7 बादामों को पानी में डुबोकर रात भर के लिए रख दें। सुबह इनको छीलकर पीस लें और बारीक पेस्ट बना लें। अब इस पेस्ट में 1 चम्मच मक्खन मिलाकर सेवन करें। इसका सेवन रोज दिन में 3 बार करें। साथ ही 2 चम्मच बादाम के तेल में 4-5 बूंदे रोजमेरी के तेल की मिलाकर सीने की मालिश करें। 9. कैमोमाइल टी, कैमोमाइल टी। कैमोमाइल टी का नियमित सेवन करने से भी काली खांसी के लक्षणों को कम करने में मदद मिलती है। इस हर्ब में सूथिंग, एंटी इन्फ्लामेटरी और इम्यूनिटी बूस्टिंग प्रॉपर्टीज होती हैं जो लक्षणों को कम करती हैं और जल्दी ठीक होने में मदद करती हैं। कैमोमाइल फ्लावर के सूखे पत्तों को 1 कप पानी में डालकर उबालें। अब इसे 5 मिनट के लिए ठंडा होने दें और फिर छान लें और थोड़ा सा नींबू का रस और शहद मिलाकर पी लें। इसका सेवन रोज दिन में 3 या 4 बार करें। 10. केसर, सैफरन। आयुर्वेद के अनुसार काली खांसी में केसर अत्यधिक फायदेमंद होता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं जो खांसी के इन्फेक्शन को फैलाने वाले बैक्टीरिया को खत्म करने में मदद करती हैं। साथ ही एक कफ निस्सारक एक्सपेक्टोरेंट होने के कारण केसर कफ को साफ करने में भी मदद करता है जिससे सांस लेने में आसानी होती है। 6. केसर के स्टिग्मा को आधा कप पानी में घोलें। इसका सेवन दिन में 3-4 बार करें। अतिरिक्त टिप्स: रोज 1 सेकंड 2 गिलास अंगूर के जूस का सेवन करें। इससे हीलिंग प्रोसेस तेज होगी।
2 चम्मच कच्चे और बिना छने हुए सेब के सिरका को 1 कप पानी में मिलाएं। अब इसमें थोड़ा शहद मिलाकर सेवन करें। इसका सेवन दिन में 2-3 बार करें। अधिक ठंडे और नमी वाले वातावरण से दूर रहें क्योंकि इससे कंडीशन और ज्यादा बिगड़ सकती है। तेज रिकवरी के खूब रेस्ट करें। तरल पदार्थों जैसे पानी, जूस, सूप आदि का खूब सेवन करें। इससे आप डिहाइड्रेशन से बचे रहेंगे। खांसते समय अपने मुंह ढक लें और अपने होंठों को साफ करें। घर से बाहर निकलने से पहले अपने मुंह में मास्क पहनें। अपने भोजन में विटामिन सी से भरपूर खाद्य पदार्थों को शामिल करें। इससे खांसी की अवधि में कमी आएगी। जाने से पहले हमारा चैनल डेज़ी घरेलू नुस्खे जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।